चलो घर में बनाते हैं टेस्टी पास्ता। तो सबसे पहले आपको कढ़ाई लेना, उसमें ऑयल डालना है, जीरा डालना है, उसके बाद कटी हुई प्याज डालना है और पास्ता उबाल के पहले ही रख लेना है। उसके बाद हम इसमें टमाटर ऐड करेंगे। इसके बाद हम इसे 2 मिनट के लिए पकने के लिए छोड़ देंगे। हल्दी ऐड करेंगे, थोड़ा सा गरम मसाला डालेंगे। इसके बाद हम इसमें डालेंगे मैगी मसाला और नमक। इसके बाद हम इसमें डालेंगे टमाटो सॉस और चिली सॉस। इसके बाद हम इसे 2 मिनट के लिए पकने के लिए छोड़ देंगे और फिर इसमें डालेंगे थोड़ा सा मैगी मसाला और, क्योंकि कम पड़ गया था। इसके बाद हम पास्ता डालेंगे जो कि हमने बॉयल करके रख लिया था। इसके बाद मूंगफली डालेंगे और आपके पास अगर सोयाबीन की बरी उसे भी डाल सकते हैं। तो ये टेस्टी पास्ता